नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुहेल रिजवी और आप देख रहे हैं जोश टॉक्स। इस वक्त हम हाईवे पर कुछ गाड़ियों के बीच में फंसे हुए हैं। एक लंबी कतार आप लोग देख सकते हैं। सब लोग बर्फ की वजह से फंसे हुए हैं और मौसम विभाग का अंदेशा है कि जल्द ही भारी बर्फबारी होने वाली है। हमारे साथ हमारी सहयोगी महिमा भी हैं। महिमा, आप कुछ कहना चाहेंगी? जैसे कि आप देख सकते हैं, बारिश की वजह से महिमा कुछ नहीं बोल पा रही हैं, ठंड की वजह से। हमारे साथ जो हमारे कैमरामैन हैं, उनकी बहादुरी को हम सलाम करते हैं। उनकी हंसी हमारे अंदर जोश भर रही है। तो लगातार हम लाइव अपडेट आपको देते रहेंगे। आप देखते रहिए जोश टॉक्स।